इस लड़के ने गर्मी से राहत दिलाने वाला एक अनोखा बिस्तर बनाने का फैसला किया, जिसके लिए उसने 3000 से भी ज्यादा लकड़ी की छड़ियों का इस्तेमाल किया। शुरुआत में उसने पानी वाला बिस्तर बनाया था, लेकिन वह जरूरत से ज्यादा ठंडा साबित हुआ। इसलिए उसने एक नया डिजाइन तैयार किया। उसने सबसे पहले हजारों छोटे छोटे छेद वाला एक लकड़ी का बोर्ड बनाया, फिर प्लाईबोर्ड तख्तों को आपस में जोड़कर बिस्तर का मजबूत ढांचा तैयार करना शुरू किया। इसके बाद सबसे कठिन काम आया, हजारों लकड़ी की छड़ियों और स्प्रिंग्स को एक एक करके लगाना। इस मेहनत से उसके हाथ भी थक गए, लेकिन उसकी सारी मेहनत तब सफल हुई जब बिस्तर का आकार पूरी तरह तैयार होकर बेहद साफ और आकर्षक दिखने लगा। आखिर में जब उसने इस बिस्तर पर लेटकर देखा तो नतीजा वाकई चौंकाने वाला था।